अब स्ट्राइडर वीजिंग की बात करें, ये एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन से होता है। यस, दोनों की बात करें, कंटिन्यूअस है, हाई पिच होता है। यस, स्ट्राइडर इंस्पिरेशन में दिखाई देगा, इंट्राथोरेसिक में, और एक्स्ट्राथोरेसिक पैथोलॉजी होगी तो एक्सपिरेशन में दिखाई देगा। यस, और क्या क्या इनकी इटियोलॉजी है सब यहाँ पे लिखी है, जैसे स्ट्राइडर में। इसके बाद वीजिंग कहाँ मिलती है, आपको पता है वीजिंग मिलती है अस्थमा, सीओपीडी में, और अस्थमा आरयूएचएसएमओ का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंट्रिंसिक अस्थमा, एक्सट्रिंसिक अस्थमा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कमेंट में आप इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक अस्थमा को एक्टिव रिकॉल करेंगे। यस, तो इंट्रिंसिक में क्या पढ़ा था, इंट्रिंसिक एस्प्रिन में मिलता है, एस्प्रिन इन से एंड होती है, सो एस्प्रिन में इंट्रिंसिक अस्थमा मिलता है, सैम्पटर्स ट्रायड मिलता है। यस, और एक्सट्रिंसिक अस्थमा कहाँ मिलता है, यस कमेंट में बताएंगे। बच्चों में मिलता है, फैमिली हिस्ट्री होती है। यस, बिना ड्रग का कोज होता है। यस, ऐसा होता है।